वैसे तो गोकू किसी को रोस्ट नहीं करता, पर एक बार उसने वजीटा को बहुत ही गंदा वाला रोस्ट किया था। मतलब कि मैं क्या ही बताऊँ। आप लोग देख के मुझे कहना बताना कि ये रोस्ट आपको कैसा लगा? ये बताओ ट्रंक्स, आज तुम कितने साल के हुए? 9 साल का। 9 साल के हो गए? 9 साल के बच्चे तो इतने टिंगू नहीं होते। अगर मैं टिंगू हूँ तो तुम क्या हो क्रेलिन? सेयन बच्चों के साथ हमेशा ऐसा ही होता है, 15 साल के होने के बाद हाइट बढ़ती है। तुम भी 15 के बाद लंबे होने शुरू हुए थे। हाँ, पर वेजिटा की मिसाल ही ले लो, 15 के बाद उसकी हाइट कुछ खास नहीं बढ़ी।